लब साउंड है, ठीक है भाई। और यहां पर बात करने की कोशिश करें, इट विल बी कॉज्ड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकल वॉल्व के क्लोज होने पे, कौन कौन से होते हैं एट्रियोवेंट्रिकल वॉल्व? ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड बाइकस्पिड वॉल्व। अरे भाई ट्राइकस्पिड, देखो भाई ये हार्ट है, ये एट्रियम है, तो ये लेफ्ट और ये राइट, ये भी क्या हो गए? वेंट्रिकल हो गए, है भाई। और ये क्या हो गया? लेफ्ट वेंट्रिकल। सिंपल सी बात करने की कोशिश करें भाइयों, तो आप लोग को बोलेंगे ये देखो, ये आपके सामने जो वॉल्व अवेलेबल है, दीज आर कॉल्ड एट्रियोवेंट्रिकल वॉल्व। और कौन कौन से वॉल्व है? दिस इज ट्राइकस्पिड वॉल्व, दिस इज बाइकस्पिड वॉल्व। एक बेसिक चीज है। और यहां पर होता है बच्चों आप लोग का इसमें सेमिल्यूनर वॉल्व, ये होता है पल्मोनरी वॉल्व, ये होता है एरोटिक वॉल्व। तो बोल रहे हैं भाई कि S1 साउंड लब साउंड होती है, एट्रियोवेंट्रिकल वॉल्व के क्लोज होने पे जो साउंड पैदा होगी उसे क्या बोलेंगे? उसे अपन लोग क्या बोलेंगे? उसे अपन लोग बोलेंगे बच्चों लब साउंड, राइट। दूसरे नंबर पर आती है आप लोग के सामने डब साउंड। क्या बोलेंगे इसे अपन लोग? डब साउंड। लब के बाद में S2 साउंड, जिसे बोलेंगे डब साउंड। लब के बाद में डब साउंड, दूसरा नाम हो गया डब साउंड। किस कारण होगी? तो आप बोल देंगे सर इट विल बी कॉज्ड बाय द क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वॉल्व के क्लोज होने पे जो साउंड पैदा होगी उसे डब साउंड बोल देंगे। क्या बोल देंगे? डब साउंड बोल देंगे बच्चों। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया, बिल्कुल आप लोग सभी आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। यहां तक आप लोगों ने समझ लिया। अब नेक्स्ट नंबर पे चलेंगे S3 साउंड को लेकर के। S3 साउंड क्या होती है भाई? S1 S2 के बाद में अब बात करते हैं S3 साउंड को लेके। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं वेंट्रिकल गैलॉप साउंड। वेंट्रिकल गैलॉप साउंड बच्चों, टॉपिक पे ध्यान दें, इसको बोलेंगे वेंट्रिकल गैलॉप साउंड बच्चों, इसे वेंट्रिकल गैलॉप साउंड बोलते हैं। कारण क्या रहेगा? कमेंट सेक्शन में फटाफट से लिख के बताओ। वेंट्रिकल गैलॉप साउंड, रैपिड पुश ब्लड प्रेजेंट ऑन द वेंट्रिकल वॉल्व या फिर वॉल। वेरी गुड, बहुत बढ़िया बोला है। वेंट्रिकल गैलॉप साउंड क्या होता है? रैपिड पुश ऑफ ब्लड ऑन द वेंट्रिकल वॉल, नॉट वॉल्व। रैपिड पुश ऑफ ब्लड ऑन द वेंट्रिकल वॉल, नॉट वॉल बच्चों। वॉल की बात नहीं कर रहा हूं, दीवार की बात कर रहा हूं। वेंट्रिकल वॉल के ऊपर जो रैपिड पुश के कारण से जो प्रेशर बनेगा, जो गैलॉप बनेगा, उसे S3 साउंड बोलेंगे। क्या बोलेंगे अपन? इसे S3 साउंड बोलेंगे। वेरी गुड, क्या बात है। इसी को अपन क्या बोलते हैं? पहले लब था, फिर डब था, फिर अब लब डबटा आ जाएगा। क्या बोल देंगे इसे अपन लोग? ऑल्सो कॉल्ड लब डबटा। लब डब और टा, लब डबटा, इसको क्या बोलेंगे? लब डबटा। स्लॉशिंग इन, क्या बोलेंगे? स्लॉशिंग इन, स्लॉशिंग इन। ये आवाज नहीं रुक रही है बीच बीच में, कहीं सोचे नेटवर्क प्रॉब्लम आ रही है। नेटवर्क प्रॉब्लम नहीं आ रही है। पहला था लब, दूसरा था डब, लब डब, अब आ गया लब डबटा। स्लॉशिंग इन। और इसी का दूसरा नाम होता है कैंचुकी गैलॉप। क्या बोलते हैं इसे? कैंचुकी गैलॉप। इसे ही हम क्या बोलते हैं? कैंचुकी गैलॉप बच्चों। किसी भी फॉरम में पूछा जा सकता है, याद रखना। ये क्या है? एक प्रकार की एबनॉर्मल साउंड होती है। किसमें देखने को मिलती है? एग्जाम्पल के तौर पे कंजेस्टिव हार्ट फेलियर की कंडीशन में आप लोग को S3 साउंड देखने को मिलेगी। हाइपरवोलेमिया हार्ट फेलियर की कंडीशन में आप लोगों को यह साउंड देखने को मिलेगी। हाइपरवोलेमिया एंड कंजेस्टिव हार्ट फेलियर की कंडीशन में आप लोग को बच्चों यह साउंड देखने को मिलेगी भाई। प्रणाम सचिन गुर्जर जी, समझ रहे? वेरी गुड। अब आ जाओ आप लोग स्लॉशिंग इन, कैंचुकी गैलॉप, ये सभी साउंड बच्चों आप लोगों को याद रखनी है। नेक्स्ट नंबर पर आता है बच्चों आप लोग के सामने S4 साउंड। ये लो भाई, आप लोग के सामने आ गई S4 साउंड। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया जिगर, मतलब आपने लास्ट क्लास ले रखा है ना, वेरी गुड। तो यहां पर बच्चों आप लोग के सामने इसे क्या बोलते हैं? एट्रियम गैलॉप। इसे क्या बोलते हैं अपन लोग? एट्रियम गैलॉप। वो वेंट्रिकल गैलॉप था, ये कौन सा गैलॉप हो गया? एट्रियम गैलॉप हो गया। एट्रियम कौन
कॉन्स्ट्रक्शन या सिस्टोल के कारण से पैदा होती है। क्या बोलते हैं? एट्रियम कॉन्ट्रैक्शन या सिस्टोल के कारण से पैदा होगी। एट्रियम कॉन्ट्रैक्शन या सिस्टोल की कंडीशन के कारण से बच्चों ये साउंड आप लोगों की पैदा होगी। बच्चों याद रखना। अब आप लोगों से पूछे इसको क्या बोलेंगे आप लोग, फटाफट से बताएं इसको क्या बोलेंगे। लब हो गया, डब हो गया, लब डब हो गया, लब डब टा हो गया, तो टा लब डब। अब क्या बोलेंगे? S4 को क्या बोलेंगे? ऑल्सो कॉल्ड टा लब डब। उल्टा कर दो, टा लब डब। ये मत सोचना कि आवाज में कुछ एरर आ रहा है, इस साउंड के नेम में लब डब लब डब लब डब टा टा लब डब। समझ रहे हैं बच्चों? तो क्या बोलेंगे इसे? लब डब टा टा लब डब। ये आप लोग के सामने 4 प्रकार की साउंड होती है। ये क्या होती है? आप लोग के सामने 4 प्रकार की साउंड होती है, S1, S2, S3 एंड S4। अब बात करते हैं इन साउंड को पैदा कब होती है, कहां से होती है। देखो ये सिंपल सी बात है, अभी तक ये क्वेश्चन एग्जाम में पुट नहीं हुआ है, इसके आने के चांसेस बहुत ज्यादा रहेंगे। ये आप लोग के सामने एक मैं ECG शो करने की कोशिश कर रहा हूं। ये PQRS ये आइसो इलेक्ट्रिकल लाइन ST सेगमेंट, ये T वेव। अगेन आपके सामने P वेव, यहाँ पर P वेव, तो यहाँ पर अगेन आप लोग के सामने T वेव। ठीक है भाई, तो ये आप लोग के सामने एक मैंने वेव स्टार्ट करने की कोशिश की। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। सिंपल तरीका याद रखे, सारा गाने सारे गामा पा जैसा लग रहा है, बिल्कुल पंगुड़ी बेटा याद रखना। लब डब टा टा लब डब। तो ये बच्चों आप लोग के सामने साउंड होती है। बहुत सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा टीना बेटा। अगर हम बात करने की कोशिश करें तो यहाँ पर आप लोग के सामने ये P वेव हो गई, ये Q हो गई, ये R हो गई, ये S हो गई। ठीक है भाई, ये T वेव हो गई। P वेव की तुलना में T वेव क्या होगी? थोड़ी सी बड़ी होगी। और ये क्या होगा बच्चों? आप लोग के सामने दोबारा से आपकी ये P वेव होगी। समझ रहे हैं बच्चों? ये आपके सामने बेसिक तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की है। अब आप लोगों से पूछा जाए कि S1 साउंड कहां प्रेजेंट होगी, S1 साउंड कहां पर आएगी बच्चों? तो याद रखना आप लोग, अब यहां आपने पढ़ा क्या है? आप लोगों ने पढ़ा है P वेव किसको इंडिकेट करती है? एट्रियम डिप्लोराइजेशन को। एट्रियम डिप्लोराइजेशन को इंडिकेट करती है भाई। ठीक है, QRS कॉम्प्लेक्स किसको इंडिकेट करता है? वेंट्रिकल डिप्लोराइजेशन को। वेंट्रिकल डिप्लोराइजेशन को इंडिकेट करता है भाई। अगर आप लोगों से पूछा जाए T वेव किसको इंडिकेट करेगी? वेंट्रिकल रिप्लोराइजेशन को। वेंट्रिकल रिप्लोराइजेशन को इंडिकेट करेगी भाई। पर मेरा क्वेश्चन इनसे हट करके है, मेरा क्वेश्चन है हार्ट के अंदर, हार्ट साउंड इन ECG लाइन पर कहां पर पाई जाएगी? सबसे पहला अगर मैं बोलूं, मेरा क्वेश्चन है S1 साउंड कहां पाई जाएगी? तो याद रखना S1 साउंड प्रेजेंट होगी आर सेगमेंट पे। कहां पर होगी बच्चों? आर पर। चांदनी बिल्कुल आपने सही कहा है, हाइपर ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी के अंदर S4 साउंड देखने को मिलती है, बिल्कुल सही बोला आपने। ठीक है, अब आप यहाँ पर देखें भाई, आप सामने देखें कि ये आपके सामने S1 साउंड है, कहां पर प्रेजेंट है? S1 साउंड कहां पर प्रेजेंट हो रही है? तो आप बोलेंगे भाई आर वेव के ऊपर हो रही है। दूसरे नंबर पर बोले S2 साउंड कहां प्रेजेंट होगी? तो कहां पर प्रेजेंट होगी? याद रखिएगा T वेव के ऊपर प्रेजेंट होगी। कहां पर? T वेव के ऊपर, आर सेगमेंट के ऊपर आपकी S1 साउंड आएगी। जो S2 साउंड आप लोग बोल रहे थे वो आएगी आपकी T के ऊपर। मेरा क्वेश्चन है S3 कहां पर आएगी? फटाफट से बताएं भाई S3 साउंड कहां पर आएगी? जिसे आप लोग वेंट्रिकल गैलॉप साउंड बोलते हैं, जिसे आप लोग वेंट्रिकल गैलॉप साउंड बोलते हैं, जिसे आप लोग वेंट्रिकल गैलॉप साउंड बोलते हैं। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। स्किप भी करा करो, स्किप भी कर लिया करो, ठीक है ना। तो यहां पर याद रखें जो आपकी S3 साउंड आएगी, S3 साउंड कहां पर आएगी? तो S3 साउंड आएगी जहां पर P वेव शुरू होगी और T वेव एंड होगी, यहां पर आपकी S3 साउंड आएगी। अगर आप लोगों से पूछा जाए S4 साउंड कहां आएगी? जहां पर आपका P वेव एंड होगा, Q वेव स्टार्ट होगी, इसके बीच में यहां पर आएगी आपकी S4 साउंड। लोकेशन आप लोग समझ रहे होंगे, काम भी समझ गए होंगे। S1 S2 S3 S4, लब डब टा टा लब डब। अब अगर बात करने की कोशिश करें, क्या यही हेलो गुड बाय है? क्या यही हेलो और गुड बाय है क्या? अरे नहीं साहब, अभी तो एंट्री हो रही है। हेलो और गुड बाय करने का टाइम नहीं है शैलेंद्र सर का। तो यहां पर बात करने की कोशिश करें, हेलो गुड बाय भी एक गैलॉप होता है। हेलो गुड बाय भी एक गैलॉप होता है बच्चों, याद रखना। हेलो गुड बाय एक गैलॉप का नाम है। और इस गैलॉप का नाम कब बना है? फटाफट से बताएं क्या होता है हेलो गुड बाय? वेरी गुड भाई, बहुत बढ़िया। जब आप लोगों ने S3
पढ़ लिया, S4 पढ़ लिया, वेंट्रिकल गैलोप पढ़ लिया, एट्रियल गैलोप पढ़ लिया। तो S3 और S4 के कॉम्बिनेशन इफेक्ट के द्वारा, वेरी गुड बच्चों, बहुत बढ़िया, S3 एंड S4 के कॉम्बाइंड प्रेशर के कारण से, कंबाइंड प्रेशर ऑफ S3 एंड S4, कंबाइंड प्रेशर ऑफ S3 एंड S4, S3 और S4 के कंबाइंड प्रेशर के द्वारा, आइए अगेन रिपीट, S3 एंड S4 के कंबाइंड प्रेशर के द्वारा एक गैलोप बोलेंगे, उसे बोलेंगे क्वाड्रपल गैलोप। क्या बोलेंगे इसे? क्वाड्रपल गैलोप। इसे बोलेंगे क्वाड्रपल गैलोप बच्चों, इसे बोलेंगे क्वाड्रपल गैलोप, या फिर हेलो गुड बाय गैलोप, या फिर एक और S7 साउंड। कौन सी साउंड? S7 साउंड। तो आप लोगों के सामने क्या बन के आया? लब डब लब डब लब डब टा टा लब डब। उसके बाद में हेलो गुड बाय। तो ये है आप लोग के सामने S1 S2 S3 S4 S3 S4 का S7 वर्जन। समझ रहे हैं बच्चों? तो ये आप लोग के सामने बेसिक कंसेप्ट की एकदम बेसिक चीज है। इनकी प्रेजेंसी ईसीजी के ऊपर कहां पाई जाती है अभी तक एग्जाम में नहीं आया है, आएगा कंफर्म नाम। समझ रहे हैं बच्चों? नाम जरूर आएगा। वेरी गुड भाई, बहुत बढ़िया। अगर आप लोगों से पूछा जाए S1 साउंड ऑन टू द R सेगमेंट, S2 साउंड ऑन टू द T सेगमेंट, अगर आप लोगों से पूछा S3 कहां पाई जाएगी, तो याद रखना T और P के बीच में, और S4 कहां जाएगी? एट द एंड ऑफ द P वे टू द बिगिनिंग ऑफ द Q वेव। तो ये बच्चों आप लोग के सामने S4 साउंड आ जाएगी। समझ रहे हैं? वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। जैसे मैंने पढ़ के सुनाया है वैसे आप लोग को पढ़ना है। समझ रहे हैं? अब अगर आपसे पूछा जाए कि ये S4 साउंड आप स्टेथोस्कोप के द्वारा तो स्कल्टेट करोगे नहीं, S1 और S2 साउंड को तो आप लोग स्टेथोस्कोप के द्वारा स्कल्टेट कर लोगे। न्यू सॉन्ग लॉन्च बाय द शैलेंद्र सर। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच। लो बच्चों, आप लोगों के सामने अगर बोला जाए S1 S2 साउंड तो आप स्टेथोस्कोप के द्वारा स्कल्टेट कर लोगे, लेकिन अगर बोला जाए S4 को कैसे करोगे, तो आप इसको रिकॉर्ड करोगे। और रिकॉर्ड किसके द्वारा करते? दीज आर नॉट स्कल्टेड, दीज आर रिकॉर्ड बाय द फिनोकार्डियोग्राम। ये किसके द्वारा? फिनोकार्डियोग्राम के द्वारा आप लोग रिकॉर्ड करते हो। क्या करते हो? फिनोकार्डियोग्राम के द्वारा इसमें रिकॉर्ड किया जाता है। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की बात करने की कोशिश करें तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन आपके पेपर के अंदर, आईलेट्स के पेपर के अंदर आया हुआ है, थोड़ा सा ध्यान रखें। ये है आपकी S1 साउंड, ये है आपके S2 साउंड, ये है आपके S3 साउंड, ये है आपके S4 साउंड। S1 S2 S3 और ये S4 साउंड। S4 साउंड फ्लैट लाइन होती है, थोड़ा सा याद रखिएगा। ये आप लोग के सामने फोनोकार्डियोग्राम पे जो आपके सामने ग्राफिकल इमेजेस आएंगी वो आपको शो कर रही है। अब अगर आप लोगों से बेसिक तरीके से बेसिक कंसेप्ट पूछा जाए, बेसिक ही कंसेप्ट पूछा जाए कि S1 और S2 साउंड कहां पर, S1 साउंड कहां पर असेस होगी, बताएं भाई। असेस्ड भाई, कहां पर असेस करोगे? कहां पर आप लोग अपने तीर को रखोगे भाई? स्टेथोस्कोप का आप लोग कहां पर रखोगे? तो पहले बता दिया S1 साउंड स्टेथोस्कोप के द्वारा असेस होगी। अब हार्ट के मामले में उल्टा सीधा होता है, अपेक्स बॉटम, बॉटम अपेक्स होता है। तो याद रखना S1 साउंड असेस्ड बाय द स्टेथोस्कोप ऑफ द अपेक्स ऑफ द हार्ट। S1 साउंड असेस्ड बाय स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप भाई अपेक्स ऑफ हार्ट। कहां पे भाई? अपेक्स ऑफ हार्ट पे। चलो फटाफट से बताओ S2 साउंड कहां पर होगी भाई? फटाफट से बताएं भाई S2 साउंड कहां पर होगी भाई? करेक्ट आंसर देंगे भाई, फटाफट से बताएं करेक्ट आंसर। S2 साउंड कहां होगी? तो आप बोलेंगे S2 साउंड असेस्ड बाय द बेस ऑफ द हार्ट। कहां पर भाई? बेस ऑफ हार्ट बच्चों, बेस ऑफ हार्ट के ऊपर S2 साउंड असेस होगी। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि S3 साउंड कहां पर असेस होगी, तो याद रखना नॉट असेस्ड। ये कोई नॉर्मल साउंड नहीं है, एक्सेप्शन के अंदर ही आपको असेस होती है। एक्सेप्शन है आपका व्यक्ति क्या है? एथलीट है या फिर प्रेग्नेंट है? एथलीट है या फिर क्या है बच्चों? प्रेग्नेंट है, तो आपको S3 साउंड नॉर्मल सुनाई देगी। अदरवाइज तो ये एबनॉर्मल होती है, और ये होती है बच्चों कंजेस्टिव हार्ट फेलियर, हाइपरवोलेमिया की कंडीशन में। राइट, वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। स्टेथोस्कोप के द्वारा सुन लेंगे, अच्छी तरीके से याद रखना। अब आप लोगों से पूछा जाए S4 साउंड, नेवर लिसन, नेवर एवर लिसन भाई स्टेथोस्कोप, नेवर लिसन बाय स्टेथोस्कोप, नेवर लिसन बाय स्टेथोस्कोप। बच्चों याद रखना, ये स्टेथोस्कोप के द्वारा लिसन नहीं की जा सकती है। टाल अवडब, क्या भाई? टाल अवडब, ये आवाज गड़बड़ा नहीं रही है यूट्यूब की, ये मैं बोल रहा हूं। टाल अवडब जो मैंने बताया था वो बच्चों क्या होता है, ये लिसन नहीं किया जाता है, ये रिकॉर्ड किया जाता है फिनोग्राम के द्वारा, फिनोकार्डियोग्राम के द्वारा, रिकॉर्ड बाय फिनोकार्डियोग्राम।
फिनोकार्डियोग्राम के द्वारा रिकॉर्ड किया जाएगा। इस वाली बात को आप लोगों को याद रखना है, समझ रहे हैं। अब अगर आप लोगों से फाइनली पूछा जाए इसकी ड्यूरेशन को लेकर के, ड्यूरेशन क्या रहेगी, तो याद रखिएगा बच्चों, ड्यूरेशन आप लोगों की S1 साउंड की 100% पेपर में पूछी जाएगी। S1 साउंड की ड्यूरेशन रहेगी 0.10 से 0.17। कहां पर प्रेजेंट होगा, आर के ऊपर, भूलना मत, दोबारा बता दिया। दूसरे नंबर पे बोला जाएगा आपके पास में S2 साउंड कहां पर होगा, तो याद रखना 0.10 से लेकर के और 0.14 कहां पर प्रेजेंट होगा, दोबारा बता देता हूं, टी वेव के ऊपर। कहां पर होगा, टी वेव के ऊपर होगा, इसको भी भूलना मत। समझ में आई बात। अगर इसको ऐसे पूछ लिया जाए कि S1 साउंड कहां पर होगी भाई, किस कारण होगी, तो याद रखना इट विल बी कॉज्ड बाय द वेंट्रिकल सिस्टोल। किसके कारण से, वेंट्रिकल सिस्टोल के कारण से होगी। और अगर S2 साउंड बोला जाएगा तो वेंट्रिकल डायस्टोल के कारण से होगी, वेंट्रिकल डायस्टोल के कारण से होगी बच्चों। अगर आप लोगों से पूछा जाए ऑप्शन 3 को लेकर के, S3 को लेकर के, S3 को लेकर के पूछा जाएगा तो याद रखना ये कहां पर होगी, इट प्रेजेंट ऑन द S3 साउंड, इट विल बी प्रेजेंट बिटवीन, कहां पर पाई जाएगी, P वेव और T वेव के बीच में पाई जाएगी। कितने सेकंड की होगी, 0.10 सेकंड की होगी। कहां पर होगी, P एंड T के बीच में होगी।